हेलो फ्रेंड्स, अगर आप न्यू ड्राइवर हैं तो कैसे इंजन ऑयल चेक करें। पहले क्या करना है, गाड़ी को प्लेन जगह पर खड़ा करना है, ठीक है। उसके बाद इसका एक गेज होता है, उसके बाद निकालें गेज को और साफ़ करें कपड़ा से। फिर उसके बाद डालें अंदर में, ठीक है। डालने के बाद खींचें, फिर दोबारा खींचने के बाद देखिए इसमें दो लाइनिंग होता है, एक ऊपर एक नीचे। ऊपर तक लाइनिंग तक है तो ठीक है, सेकेंड पॉइंट तक ठीक है आपका इंजन ऑयल, ठीक है। अगर इसके बाद अगर घटता है तो इंजन ऑयल डालना पड़ जाएगा आपको।